नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube चैनल एग्जाम प्रिपरेशन में। आज है 20 जनवरी और मैं लेकर आया हूं 20 जनवरी की सबसे महत्वपूर्ण खबरें। ऐसी खबरें जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और आपके लिए जानना बहुत अधिक जरूरी होती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आज की अपनी पहली खबर की, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट भी है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक भी करें और अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करें, जिससे उनको भी इन खबरों के बारे में जानकारी मिल सके। तो सबसे पहली खबर है आपकी कंप्यूटर ऑपरेटिंग टाइपिंग टेस्ट से संबंधित। इसके बारे में आपको बता देता हूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी परीक्षा की जो टाइपिंग टेस्ट संडे को आयोजित किया गया, उसमें हिंदी और अंग्रेजी की टाइपिंग होनी थी। लेकिन हिंदी टाइपिंग टेस्ट में ये देखिए यहाँ पर लिखा है, हिंदी टाइपिंग टेस्ट कृतदेव फॉन्ट पर आयोजित किया गया, जबकि कई अभ्यर्थी कृतदेव के साथ मंगल फॉन्ट की मांग कर रहे थे। हिंदी टाइपिंग टेस्ट में अलग अलग फॉन्ट होते हैं, तो वहां पर क्या हुआ कि वहां पर जो आयोजित कराएगी परीक्षा तो वो कृतदेव फॉन्ट पर थी, जबकि कुछ अभ्यर्थियों की मांग थी कि जो है मंगल फॉन्ट पर टाइपिंग कराई जाए। तो मंगल फॉन्ट की वो मांग कर रहे थे, लेकिन ऐसे अभ्यर्थियों को राहत नहीं मिली। इस मसले पर अभ्यर्थी सोमवार को आयोग में ज्ञापन देंगे। तो ये रही बात कंप्यूटर ऑपरेटर की टाइपिंग टेस्ट से संबंधित। अगर आप भी किसी परीक्षा की टाइपिंग टेस्ट देने वाले हैं तो आप ये क्लियर जरूर कर लें कि उस परीक्षा में कौन से फॉन्ट पर टाइपिंग कराई जाएगी। तो ये जानना बहुत ज़रूरी होता है आपके लिए, नहीं तो आप लोगों के साथ भी ऐसी समस्या आ सकती है। तो चलिए, ये तो बात रही टाइपिंग टेस्ट से संबंधित। इसके बाद दूसरी खबर है पटवारी भर्ती से संबंधित। पटवारी की सीधी भर्ती। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने पटवारियों के पदों पर कुल 4,421 पदों पर भर्ती निकाली है। और पटवारी की भर्ती के लिए योग्यता की अगर बात करी जाए तो पटवारी की भर्ती में शामिल होने के लिए आपके पास ग्रेजुएशन होना जरूरी है, और ग्रेजुएशन के साथ साथ आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट कंप्यूटर का, और इसके अलावा हिंदी भाषा का ज्ञान होना चाहिए आपको, और राजस्थानी संस्कृति। तो ग्रेजुएशन के साथ साथ ओ लेवल सर्टिफिकेट, हिंदी और राजस्थानी संस्कृत का भी आपको ज्ञान होना चाहिए। और अगर एज की बात करी जाए तो 18 से 40 साल के मध्य अगर आपकी एज है तो आप इसमें फॉर्म अपना अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर फीस की बात करें तो 450 रुपये जनरल कैटेगरी की, ओबीसी की 350 रुपये, जबकि एससी के लिए 250 रुपये का शुल्क निर्धारित किया गया है। और इसके आवेदन शुरू हो चुके हैं, और अंतिम तिथि की बात करें तो 19 फरवरी 2020 तक आपके आवेदन लिए जाएंगे। अगर आप में भी ये योग्यताएं हैं और आप पटवारी में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आज ही अपना फॉर्म अप्लाई कर सकती हैं। ये बात हुई पटवारी भर्ती की। और इसके बाद एक अगली खबर है, छुट्टी पर भी आयोग पर डटे रहे अभ्यर्थी। ये खबर है आपकी एलटी ग्रेड से संबंधित। तो इसमें क्या लिखा है मैं आपको बता देता हूं, पहले आप ये देखिए। इसमें लिखा है कि आज वहां पर काली पट्टी बांधकर दर्ज कराएंगे विरोध, छात्रों की मांग आयोग अध्यक्ष के सामने आकर दे जवाब। इसमें क्या लिखा है मैं आपको सुना रहा हूं। हिंदी और सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट जारी किए जाने की मांग को लेकर एलटी ग्रेड अभ्यर्थी रविवार के साप्ताहिक अवकाश पर भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सामने धरने पर बैठे रहे। अभ्यर्थियों ने आयोग के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और निर्णय किया कि सोमवार को वहां पर काली पट्टी बांधकर अपना विरोध दर्ज कराएंगे। प्रतियोगी छात्र एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के तहत हिंदी और सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट जारी किए जाने की मांग को लेकर 8 दिनों से क्रमिक अनशन पर बैठे हुए हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि केस डायरी को लेकर अब कोई असमंजस नहीं रह गया है। ऐसे में लंबित परिणाम तत्काल जारी करे, आयोग लंबित परिणाम तत्काल जारी करे। अभ्यर्थियों का कहना है कि सोमवार को आयोग के अध्यक्ष से मिलने के लिए समय मांगा जाएगा ताकि उनसे वार्ता करी जा सके। एलटी ग्रेड समर्थक मोर्चा के प्रतिनिधि अनिल उपाध्याय ने दावा किया कि एसटीएफ की विवेचना और केस डायरी में अभियोजन गणित विषय से संबंधित एक छात्र का भी नाम है और वह छात्र परीक्षा में फेल है। ऐसे में आयोग को गणित विषय को आधार बनाकर हिंदी और सामाजिक विषय का रिजल्ट नहीं रोकना चाहिए। तो ये है खबर आपकी एलटी ग्रेड से संबंधित, जो धरना चल रहा है उसके संबंधित। और इसके अलावा अगली जो खबर है आपकी वो है 10वीं और 12वीं परीक्षाओं के प्रवेश पत्र को लेकर के। तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने अगले माह से शुरू होने वाली 10वीं व 12वीं परीक्षाओं के लिए प्रवेश पत्र जारी कर दिए हैं। स्कूल बोर्ड की वेबसाइट पर प्रवेश पत्र डाउनलोड कर छात्रों को दिए जाएंगे। प्रवेश पत्र में कोई भी गलती होने पर छात्रों को स्कूल से संपर्क करना होगा।
प्राइवेट छात्रों के लिए प्रवेश पत्र जल्द ही जारी किए जाएंगे। छात्र खुद से भी प्रवेश पत्र को वेबसाइट से डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, यानी कि आपको प्रवेश पत्र लेने के लिए स्कूल में जाना पड़ेगा। स्कूल को ही अपनी लॉगिन आईडी से प्रवेश पत्र छात्रों को देना होगा। और ये तो खबर रही आपकी 10वीं 12वीं के प्रवेश पत्रों को लेकर। अगली एक यूपी बोर्ड के लिए भी खबर है। यूपी बोर्ड के छात्रों के लिए प्रैक्टिकल परीक्षा से वंचित अभ्यर्थियों को मौका। इसमें लिखा है आपका, पिछले करीब माह भर से चल रही यूपी बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षाओं में 100% उपस्थिति दर्ज कराने के निर्देश के बावजूद विभिन्न स्कूलों के 20% अभ्यर्थी या छात्र छात्राएं परीक्षा से वंचित रह गए हैं। ऐसे परीक्षार्थियों को यूपी बोर्ड ने आखिरी मौका दिया है। सभी छात्र DIOS कार्यालय में संपर्क कर प्रयोगात्मक परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर इस बार भी ये परीक्षा में शामिल नहीं हो पाए तो संबंधित स्कूल के प्रिंसिपल और छात्र स्वयं जिम्मेदार होंगे। यूपी बोर्ड परीक्षा से पहले स्कूलों में प्रयोगात्मक परीक्षाएं होती हैं। सभी स्कूलों की परीक्षाएं संपन्न भी हो गई हैं, लेकिन किन्हीं कारणों के चलते 20% छात्र परीक्षा में शामिल नहीं हो सके हैं। तो DIOS ने वंचित अभ्यर्थियों को 22 से लेकर के 31 जनवरी के बीच, ये महत्वपूर्ण बात है, 22 जनवरी से लेकर के 31 जनवरी के बीच कार्यालय में संपर्क कर परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन का सुझाव दिया है। तो ऐसे सभी अभ्यर्थी जिन लोगों की परीक्षा छूट गई है 10वीं और 12वीं की, तो उन लोगों की परीक्षा 22 से लेकर के 31 जनवरी के बीच में आयोजित कराई जाएगी। तो ये थी खबर यूपी बोर्ड से संबंधित। और इसके बाद हम बात करते हैं UPSSC को लेकर। UPSSC को रिजल्ट को लेकर के आप लोग काफ़ी परेशान रहते हैं, तो उससे संबंधित मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में 23 जनवरी तक गन्ना पर्यवेक्षक के इंटरव्यू चल रहे हैं। तो गन्ना पर्यवेक्षक के इंटरव्यू खत्म होने के बाद फिर आपका लगभग 26 जनवरी को कुछ छुट्टी रहेगी या वहाँ पर अपना कुछ प्रोग्राम होता है, और उसके बाद फरवरी से आपके अगली परीक्षा के इंटरव्यू शुरू किए जाएंगे। और अगली परीक्षा की बात करी जाए तो अगली परीक्षा में आपकी लोअर 2 परीक्षा 2016 की है, तो लोअर 2 भर्ती के इंटरव्यू शुरू किए जाने की बहुत अधिक संभावना है। तो UPSSC के लिए अगर देखा जाए तो ये सप्ताह बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस सप्ताह में हो सकता है आपका कैलेंडर जारी किया जाए। इसके अलावा विभिन्न परीक्षाओं के रिजल्ट भी जारी होने की संभावना है। तो अगर UPSSC से संबंधित कोई भी खबर आती है तो मैं आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताता रहता हूँ। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, वीडियो को लाइक भी करें और अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करें। मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।